प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक गिरफ्तार। खटखटी पुलिस दल ने एक अभियान के तहत एक व्यक्ति को प्रतिबंधित खांसी के कफ सिरप के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार किया। मिली जानकारी के अनुसार आज तकरीबन 8 बजे रात को महकमा पुलिस अधिकारी रुस्तम राज ब्रह्म के निर्देशानुसार खटखटी पुलिस दल ने थाना प्रभारी नितुल सैकिया के नेतृत्व में नाका चेकिंग के दौरान दीमापुर से आ रहे पल्सर मोटरसाइकिल नंबर NL07EC3884 की तलाशी ली तो मोटरसाइकिल से लटके बैग के अंदर से प्रतिबंधित 100 मिलीलीटर कफ सिरप क्यूडाइन के कुल 110 शीशी बरामद हुए। इस बाबत पुलिस ने मोटरसाइकिल चालक को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार की पहचान टिंकू दास पुत्र बापी दास निवासी रंगकार गांव फूलबारी खटखटी के रूप में हुई। मैनुल हुसैन ओझा लाहरी जान पब्लिक टीवी असम।